आज हम कुकुर समाज की तरफ से एक बात बताना चाहते हैं क्या? कि कृपया करके साल में एक बार डॉग लवर होने का ढोंग ना करें। बस आप लोग हमसे दूर रहकर बिना परेशान किए डिस्टेंस में आप खुशी से अपने पटाखे जलाइए, ओके। खुशी से अपनी दिवाली मनाइए और जो ज्यादा अच्छा। ही ज्ञान दे एक लाठी लीजिए, उस पे गरम तेल लगाइए और उसके पिछवाड़े पे मारकर दिवाली के बारे में अच्छे से बताइए। बस ओके। हम आपको यही बताना चाहते थे। बाकी कुमकुम भरे कदमों से लक्ष्मी जी आए आपके द्वार, सुख संपत्ति मिले आपको अपार, दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं, आप करिए हमसे स्वीकार। कुकुर समाज की तरफ से जनहित में जारी। धन्यवाद।